अस्सलाम वालेकुम गाइस, कैसे हैं? ये देखें माशाल्लाह वाइट लाइन अभी खाना खा रहा है। देखें आज चिकन का कीमा खिला रहे हैं। ये फ्लैमी वाइल्ड लाइफ ब्रीडिंग फार्म का बच्चा है और ये 3 बाइट के चले गए हैं। और ये अकेला भी इसको भी क्या था, हाँ चिकन के भी चिकन का कीमा खिला रहे हैं। माशाल्लाह ये देखें पूरे मजे से खा रहा है। मैं नीचे बैठ गया और इस वजह वाइट लाइन है, बहुत रेयर ब्रीड है। आपको पता फैमिली भाई के फार्म पर तो बच्चे तो आते रहते हैं। अभी ये आप बड़ा बच्चा देखना है, इसके बाद आपको मैं छोटे छोटे बच्चे दिखाने वाला हूँ जो भी दूध ही पी रही है। मेरे हाथ से खा रहा है माशाल्लाह। अभी आप देखें मैं रूटीन रूटीन पे आपके लिए व्लॉग बना रहा हूँ और सब्सक्राइब तो कर नहीं रहे, लेकिन मैं रूटीन पे आपके लिए वीडियो बना रहा हूँ। अभी इसको माशाल्लाह ये कीमा खा रहा है। ये आपको फूल दिखा रहा हूँ माशाल्लाह माशाल्लाह। ये वाइट लाइन है, फैमिली वाइल्ड लाइफ ब्रीडिंग फार्म का ये बच्चा है। आप इतने प्यार से लोगों को खिलाएं तो आपके साथ वो प्यार ना करिए कैसे हो सकता है? जब आप शेर को उसके प्लेट में डाल के छोड़ देते हो उसके बाद में आपको पता है। अगर आप उसे बचपन से ही इतने प्यार से पालें तो खाओगे भी इंशाल्लाह आपको नहीं कभी। ये भी हमारा वाइट शेर खाना खाना खा रहा है। और आपको मेरे ब्लॉग कैसे लग रहे हैं कमेंट में बता दो, ये दिया करें यार। और कुछ नहीं, सब्सक्राइब तो बनता है मेरे भाई, सब्सक्राइब करना तो बनता है, सब्सक्राइब भी कर लिया करें। अभी मैंने थोड़ी थोड़ी वीडियो पे कर चुकी हुई है। बचपन से उसमें छोटी छोटी हड्डियाँ डालना स्टार्ट कर देने का वो है कि बहुत अच्छा कैची भी हो। उसमें काफ़ी अगर आपको मेरा ब्लॉग अच्छा लग रहा है तो कमेंट करें, लाइक करें, सब्सक्राइब तो बनता है मेरे भाई।